हेलो, गुड मॉर्निंग एवरीवन. टुडे वी आर गोइंग टू स्टडी इन जीएसटी द वैल्यू ऑफ सप्लाई. इन द लास्ट क्लास वी हैव स्टडीड द टैक्सेबल इवेंट दैट इज सप्लाई, राइट? वी हैव स्टडीड सेक्शन 7 एंड सेक्शन 8. नाउ टुडे वी आर गोइंग टू स्टडी द अमाउंट ऑन विच जीएसटी इज टू बी पेड, द अमाउंट ऑन विच टैक्स इज टू बी पेड. अभी हम लोग को मालूम है कि सप्लाई में क्या क्या आता है. बेसिकली सप्लाई मीन्स ऑफ गुड्स, सर्विसेज और बोथ, राइट? सो वी हैव सीन द सप्लाई डेफिनेशन, दैट इज सेक्शन 7 subsection 1. They have 3 clause A, B, C, then 1A, 2 and 3. So we know कि कौन कौन सा supply we will consider and कौन कौन सा supply पे GST नहीं लगेगा. अगर GST नहीं लगेगा, no, GST is payable, तब तो बात ही नहीं करेंगे value का. And if GST is payable, then we need to talk about the rate of GST as well as the value. So today we are going to study the value on which GST is to be paid. Basically it is the consideration at which supply is exchanged. Right? We have sold goods for 1 lakh, on that simple. GST का जो भी रेट होगा 18%, 9% CGST, 9% SGST will be levied, right? So today we will be purely focusing on the value on which tax is payable. Basically it will be the percentage. We already know the GST rate, वो हम लोग पढ़ लेंगे, but generally it is 18%. So 9% CGST and 9% SGST, right? तो अभी अपने को बात करना है इस चैप्टर में वैल्यू. How to arrive at the value on which tax is to be paid. Right? In different circumstances as well as different persons, right? When you make supply to unrelated person, right? तो काफी सारा चीज के बारे में हम लोग discuss करेंगे. राइट, जैसे यहाँ पे दिया हुआ भी है, रिलेटेड पर्सन के केस में कंसिडरेशन क्या माना जाएगा, बिकॉज रिलेटेड पर्सन के केस में जनरली वी सप्रेस द वैल्यू, राइट? जनरली क्या होता है, हम लोग वैल्यू को सप्रेस कर देते हैं. तो ये सब चीज काफी सारा सर्कमस्टांसेस है जिसको हम लोगों को डील करना है. तो उसके लिए हमारा प्रॉपर सेक्शन 15 है ऑफ द सी जी एस टी एक्ट, सप्लीमेंटेड विद द रूल्स अंडर चैप्टर 4, determination of value of supply of GST, CGST rules prescribes the provision, right, for determining the value of supply of goods and services made in different circumstances and to different person. तो ये सब चीज हम लोगों को, अच्छा, section 15 में provides the common provisions for determining the value. यहाँ पे common provisions है इस section में value determine करने का. And subsection 1 provides the mechanism for determining the value of a supply which is made between unrelated persons and when price and only the price is the sole consideration for the supply. Now in many cases you will be find that the consideration is given in kind. So how to arrive at the value of such supply, right? So kafi sara baat karenge hum log. So I have already told you, usually the invoice value is the value on which GST is to be paid, right? So in normal cases, normal trade, the invoice value, that the transaction value, is the taxable value which is specified under section 15 subsection 1, right? अच्छा, जब value determine नहीं कर पाएंगे and certain specific transaction, तो उसका जो rules है वो हम लोगों को पढ़ना है, right? अच्छा, CGST Act का जो भी rules है वो IGST के केस में भी वही rules लगाएंगे हम लोग, right? तो एज ऑफ नाउ सिंपली नोट डाउन दैट जीएसटी इज पेएबल ऑन द वैल्यू ऑफ सप्लाई ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज और बोथ, एंड सेक्शन 15 डील्स विद दैट. एंड नॉर्मली इट इज द इनवॉइस वैल्यू, दैट इज द ट्रांजैक्शन वैल्यू, दैट इज द टैक्सेबल वैल्यू ऑन विच जीएसटी इज टू बी पेड. नाउ एजेंट का मतलब हम लोगों को मालूम है, ये हम लोगों को समझने का कोई दरकार नहीं है. वी क्लियरली नो ही कैरीज द बिजनेस ऑन बिहाफ ऑफ अनदर, दैट इज द प्रिंसिपल, राइट? ही एंगेजेस हिमसेल्फ इन द सप्लाई और रिसीप्ट ऑफ गुड्स फॉर अनदर, राइट? एक टाइप का एजेंट, अलग अलग टाइप का नाम है इन लोगों का.
Now, coming to the consideration definition, any payment made or to be made, whether in money or otherwise, it can be in kind as well. तो वहाँ पर हम लोगों को सीखना है कि वैल्यू कैसे डिटरमाइन करना है, राइट? आइदर इट विल बी बाय द रेसिपिएंट ऑफ सप्लाई और इट कैन बी देयर कैन बी अ स्ट्रेंजर टू अ कॉन्ट्रैक्ट, दैट इज इन केस ऑफ कंसिडरेशन. सब्सिडी इंक्लूड नहीं होता है. तो ये सब चीज हम लोग पढ़ चुके हैं. फैमिली में हम लोगों को मालूम है, फैमिली का डेफिनेशन में आपका स्पाउस, चिल्ड्रेन एंड पेरेंट, ग्रैंड पेरेंट्स, ब्रदर्स, सिस्टर्स, अगर वो लोग मेनली डिपेंडेंट है, राइट? गुड्स का मतलब पता है, मूवेबल प्रॉपर्टी अदर देन स्टॉक एंड शेयर्स. हाँ, डेफिनेशन पूरा एक्ट में सेम रहेगा, बट वापस से इस जैसे सप्लाई में भी हम लोग काफ़ी सारा डेफिनेशन देखा, बिजनेस का डेफिनेशन देखा, एजेंट का डेफिनेशन देखा, अगेन दैट विल बी यूज्ड ओवर हियर. सो अगेन दे हैव रिपीटेड दैट सेम थिंग, राइट? नाउ मार्केट वैल्यू मीन द फुल अमाउंट विच अ रिसिपिएंट ऑफ अ सप्लाई इज रिक्वायर्ड टू पे इन ऑर्डर टू ऑब्टेन द गुड सर्विसेज और बोथ ऑफ लाइक काइंड और क्वालिटी एट अबाउट द सेम टाइम एट द सेम कमर्शियल लेवल वेयर द रेसिपियंट एंड द सप्लायर आर नॉट रिलेटेड. बेसिकली क्योंकि अगर रिलेटेड होगा तो जाहिर सी बात है प्राइस में मैन्युपुलेशंस होता है, तो उस केस में अपने को CGST का जो रूल्स है वो अप्लाई करना पड़ेगा, राइट? तो ये सब चीज बोला है. नाउ पर्सन में सब कुछ आता है. यू डायरेक्ट टैक्स में भी आप लोगों ने पढ़ा था, सोल प्रोप्राइटर, पार्टनरशिप, HUF, एसोसिएशन ऑफ पर्सन, देन वी हैव बॉडी ऑफ इंडिविजुअल्स, कॉरपोरेट, LLP, राइट? स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट, आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन, ठीक है ना? मनी के बारे में बोल के कोई मतलब नहीं है. ड्राफ्ट होता है, पे ऑर्डर होता है, राइट? बिल ऑफ एक्सचेंज है, चेक है. तो ये सब चीज देखो, इलेक्ट्रॉनिक रेमिटेंस, जब भी कोई भी इंस्ट्रूमेंट यूज होता है टू सेटल एन ऑब्लिगेशन, ओके. रेसिपिएंट सप्लाई के बारे में भी बात कर चुके हैं. सर्विसेज मतलब एनीथिंग अदर देन गुड्स, मनी एंड सिक्योरिटीज. ओके, नाउ कमिंग टू सेक्शन 15. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. जैसे वहां पे सप्लाई का था सेक्शन 7, देन वी हैड कॉम्पोजिट एंड मिक्स सप्लाई सेक्शन 8, सो आउट हियर वी हैव सेक्शन 15. तो ये सब चीज में आपको हर चीज नोट करने का दरकार नहीं, मैंने फर्स्ट डे ही बताया था. व्हेन यू स्टडी दिस एक्ट यू इट इज नॉट इन फिजिबल कि हम लोग ये पूरा 84 पेजेस का एक एक, सपोज सप्लाई में देर वॉज 80 पेजेस, देन वी हैव वैल्यू ऑफ सप्लाई में अनदर 80 पेजेस. सो इतना पढ़ने का, और सेम थिंग इज गेटिंग रिपीटेड अगेन एंड अगेन बिकॉज दे आर गिविंग सो मेनी एग्जाम्पल्स फॉर अ पर्टिकुलर टॉपिक. सो आपको क्या करना है, नोट डाउन करना. अभी तक सिंपल कुछ नहीं है. GST जो इनवॉइस वैल्यू होता है उस पर लगता है. सेक्शन 15 हम लोगों को हेल्प करेगा इन डिटरमाइनिंग द वैल्यू ऑन विच टैक्स इज टू बी पेड. सो सबसे पहले सेक्शन 15, देन वी हैव सब सेक्शन 1, 2, 3, 4, 5, राइट? आइए, सबसे पहला बोलता है ट्रांजैक्शन वैल्यू, दैट इज द इनवॉइस वैल्यू, जो हमने ऑलरेडी आपको बता दिया है. द वैल्यू ऑफ सप्लाई शैल बी द ट्रांजैक्शन वैल्यू विच इज द प्राइस एक्चुअली पेड और पेएबल फॉर द सेड सप्लाई ऑफ गुड सर्विसेज और वेयर द सप्लायर और द रेसिपिएंट आर नॉट रिलेटेड एंड प्राइस इज अ सोल कंसिडरेशन फॉर द सप्लाई, राइट? सिंपल, जो इनवॉइस वैल्यू है, ट्रांजैक्शन वैल्यू है, दैट इज द टैक्सेबल वैल्यू ऑन विच GST इज टू बी पेड. ओके, इट शैल इंक्लूड एनी टैक्सेस, ड्यूटी, सेस, फीस और चार्जेस लेवाइड अंडर एनी लॉ फॉर द टाइम बीइंग इन फोर्स अदर देन दिस एक्ट, राइट? जैसे पहले क्या होता था, इन अर्लियर इनडायरेक्ट टैक्स रिजाइम क्या होता, वेन यू अप्लाई वैट, सपोज आई एम एंगेज इन मैन्युफैक्चर, तो मैन्युफैक्चर पे एक्साइज ड्यूटी लगता है, तो इनवॉइस वैल्यू में पहले एक्साइज ड्यूटी ऐड हो गया, फिर जो टोटल कंसोलिडेटेड वैल्यू आता था उस पे GST लगता था. बट अभी क्या है, सारा टैक्सेस को सबसम कर दिया गया है, बट अभी भी कुछ कुछ टैक्सेस ऐसे जो सबसम नहीं हुआ है, जैसे कस्टम हो गया, राइट? इन केस ऑफ एल्कोहल वी हैव स्टेट एक्साइज लॉ. सो वो सब ऐड करने के बाद जो वैल्यू आएगा उसके बाद अपने GST लगेगा.
तो यहाँ पे बोला है सबसेक्शन टू में द वैल्यू शैल इंक्लूड एनी टैक्सेस ड्यूटी विच इज लेवाएबल अंडर एनी लॉ फॉर द टाइम बीइंग इन फोर्स अदर देन दिस एक्ट. द स्टेट गुड्स एंड सर्विसेज एक्ट, द यूनियन टेरिटरी गुड्स एंड सर्विसेज टैक्स, राइट, बिकॉज ये हम लोग सेपरेटली चार्ज करते हैं कस्टमर से. बहुत सारा क्या होता है रेसिपिएंट खुद पे कर देता है बट दैट इज द लाइबिलिटी ऑफ द सप्लायर, तो उसको भी इंक्लूड करना है अपने को व्हेन यू पे जीएसटी, राइट. एनी अमाउंट दैट द सप्लायर इज लाइबल टू पे बट करेंटली दैट हैज बीन इनकर्ड बाय द रेसिपिएंट एंड नॉट इंक्लूडेड इन द प्राइस एक्चुअली पेड को इंसिडेंटल एक्सपेंसेस है तो वो भी एड होगा, इंक्लूडिंग कमीशन पैकेजिंग चार्ज बाय द सप्लायर टू द रेसिपिएंट and any amount charged for anything done by the supplier in respect of supply of goods services or both at the time or before delivery. purana indirect tax law mein bhi yahi tha, agar koi kharcha after delivery kiya gaya hai to wo consideration mein add nahi hota tha value mein, abhi bhi yahi hai, right. so anything which is done at the time of delivery or before delivery that will be included in the consideration. interest or late fee or penalty for delayed payment of any consideration for any supply, हम लोग बात किया भी है सप्लाई में कि जो फाइनेंशियल सर्विसेज होता है उस पर भी जीएसटी होता है, तो ये वही चीज हो गया. सब्सिडीज बट नॉट बाय द सेंट्रल और द स्टेट गवर्नमेंट, सब्सिडीज डायरेक्टली लिंक टू द प्राइस. सो आई एम सप्लाइंग यू गुड्स एट सब्सिडाइज्ड रेट बट वो सब्सिडी वाला अमाउंट भी कंसिडरेशन में लेना है, राइट. बट गवर्नमेंट वाला अगर रहेगा स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट तो वो वाला नहीं लेना है. देखो यहाँ पे लिखा है द अमाउंट ऑफ सब्सिडी शैल बी इंक्लूडेड इन द वैल्यू ऑफ सप्लाई हु रिसीव्स द सब्सिडी. जैसे अगर सप्लायर को सब्सिडी रिसीव हुआ है तो वो इंक्लूड होगा. तो एज ऑफ नाउ सिंपल इनवॉइस वैल्यू दैट इज अ ट्रांजेक्शन वैल्यू इज द टैक्सेबल वैल्यू, राइट. देन एनी टैक्सेस अदर देन दिस एक्ट, any amount which the recipient has incurred but the supplier is liable to pay, incidental expenses at the time or before delivery, interest, late fee or penalty for delayed payment, right, and subsidy linked to the price excluding subsidy by the central and the state government. I can provide you. What is the problem? Ek type of subsidy hota hai, usko subsidy bolte hain, right. yahan pe jaise likha hai provided by the central and the state government, maybe there has been some other party who has provided subsidy, so that will be included in the value of supply. discount supplier deta hai, try to understand. subsidy is given by someone else, koi local authority de diya, any other organization de diya, so that is something else. theek hai. Now, subsection 3, the value of supply shall not include any discount which is given. Discount include nahi hoga, right? The value shall not include any discount which is given before at the time of supply. If such discount has been duly recorded in the invoice issued in respect of supply, right? Aayenge, we will do practical problems, just wait. When you see the numericals, then you will be able to understand in a much better way. सो वैल्यू ऑफ सप्लाई में डिस्काउंट इंक्लूड नहीं होगा, राइट. इफ इट इज गिवन बिफोर और एट द टाइम ऑफ सप्लाई, इफ सच डिस्काउंट हैज बीन ड्यूली रिकॉर्डेड. से फॉर एग्जाम्पल आई हैव मेड एन इनवॉइस ऑफ 100, लेस डिस्काउंट 10%, 90. सो 90 पे अपने को जीएसटी देना है. शैल नॉट इंक्लूड मतलब उसको हटा देंगे अगर वो इनवॉइस में मैंशनड है तो. अगर इन्वॉइस में मैंशन नहीं है एंड देन यू शो इट सेपरेटली तो वो नहीं होगा पूरा 100 पे, क्योंकि इनवॉइस पे आप मेंशन कर रहे हैं. देखो यहाँ पे लिखा है शैल नॉट इंक्लूड एनी डिस्काउंट विच इज गिवन बिफोर एट द टाइम ऑफ सप्लाई इफ सच डिस्काउंट हैज बीन ड्यूली रिकॉर्डेड इन द इनवॉइस इश्यूड. इफ यू आर एक्चुअली गिविंग डिस्काउंट जस्ट शो इट इन द इनवॉइस ना, राइट. नाउ
आफ्टर सप्लाई अगर आपने डिस्काउंट दिया है, तो उसके बेसिस पे कोई एक एग्रीमेंट होना चाहिए, सपोर्टेड बाय एन एग्रीमेंट स्पेसिफिकली लिंक टू रिलेटेड इनवॉइसेस. इनपुट टैक्स क्रेडिट एज इट इज एट्रीब्यूटेबल टू द डिस्काउंट ऑन द बेसिस ऑफ डॉक्यूमेंट इश्यूड बाय द सप्लायर हैज बीन रिवर्स्ड बाय द रेसिपिएंट ऑफ सप्लाई. हम लोग सबका करेंगे, वी विल स्टडी वन आफ्टर द अनदर, जस्ट होल्ड सम पेशेंस. ठीक है, ओके. अगर कहीं पे वैल्यू ऑफ सप्लाई कैन नॉट बी डिटरमाइंड, देन जो रूल्स है उसके बेसिस पे हम लोग डिटरमाइन करेंगे. बहुत सारे केस में नोटिफाई कर देता है वैल्यू सेंट्रल गवर्नमेंट या कोई भी गवर्नमेंट, बाय द गवर्नमेंट लिखा है, नॉट विथस्टैंडिंग एनीथिंग कंटेंट इन सब सेक्शन 1 और सब सेक्शन 4, द वैल्यू ऑफ सब सप्लाई एज मे बी नोटिफाइड बाय द गवर्नमेंट ऑन रिकमेंडेशन ऑफ द जीएसटी काउंसिल. तो वो वाला वैल्यू हम लोग जीएसटी के लिए लेंगे, भले तुम एक्सचेंज किसी भी प्राइस में क्यों ना किया हो. अगर गवर्नमेंट स्पेसिफिक बोल देगा इस वैल्यू पे जीएसटी है, तो आपको वो वाला फॉलो करना पड़ेगा. अब यहाँ पे रिलेटेड का डेफिनेशन क्या है, बिकॉज हम लोग जो बात कर रहे हैं वो अनरिलेटेड पार्टी का बात कर रहे हैं. देखो यहाँ पे लिखा है नॉट रिलेटेड, तो रिलेटेड के केस में क्या बोला जा रहा है वो देखो ध्यान से. पर्सन शैल बी डीम्ड टू बी रिलेटेड, रिलेटेड कब माना जाएगा, इफ सच पर्सन आर ऑफिसर्स और डायरेक्टर्स ऑफ वन अनदर्स बिजनेस, राइट. लीगली रिकॉग्नाइज पार्टनर्स है वो लोग, एम्प्लॉयर एम्प्लॉई है. 25% or more of the outstanding voting of both of them, right? One of them directly or indirectly controls the another. दोनों जन directly or indirectly controlled by a third party, तो हम दोनों related हो जाएंगे. Yes. Family तो definition बता दिया तो. ठीक है, नाउ लेट अस स्टडी, राइट. एनालिसिस करने बोला है तो अपने वही चीज एनालिसिस करेंगे, वो चीज वापस से रिपीट होगा. अभी यहां पे सीजीएसटी लॉ में डिफरेंट प्रोविजंस है फॉर डिटरमाइनिंग द वैल्यू ऑफ गुड्स इन द फॉलोइंग सिचुएशन. अच्छा, अगर मॉनिटरी कंसिडरेशन है तो इनवॉइस वैल्यू और द ट्रांजेक्शन वैल्यू सिंपल है, राइट. सप्लाई मेड सोली फॉर अ प्राइस इन मनी टू अनरिलेटेड, अभी रिलेटेड पर्सन का बात हो ही नहीं रहा है, अनरिलेटेड पर्सन का बात हो रहा है. तो वैल्यूएशन गवर्ड बाई सबसेक्शन वन, तो सबसेक्शन वन क्या बोलता है, ट्रांजेक्शन वैल्यू. अगर नॉन मॉनिटरी है राइट, सबसेक्शन 4 रेलिवेंट रूल्स हम लोग पढ़ेंगे. वेयर द वैल्यू ऑफ सप्लाई कैन नॉट बी डिटरमाइंड, नॉन मॉनिटरी है ना ये, तो रूल्स देख लेंगे. सीधा सा बात है, अगर कोई भी काइंड में होगा तो उसका मॉनिटरी वैल्यू निकाला जाएगा, राइट. नॉन मॉनिटरी कंसिडरेशन के केस में सबसेक्शन 4 का रूल्स देखेंगे. सबसेक्शन 5 बोलता है कुछ कुछ केस में गवर्नमेंट नोटिफाई करेगा. ये वाला पॉइंट Is that fine? तो अभी हम लोग सबसे पहला सबसेक्शन 1 पढ़ रहे हैं, ठीक है.
तो सबसेक्शन वन अनरिलेटेड पर्संस के बीच में अगर ट्रांजैक्शन हुआ है तो इनवॉइस वैल्यू और द ट्रांजैक्शन वैल्यू इज द वैल्यू ऑन विच जीएसटी इज टू बी पेड. ठीक है, देन वी हैव नॉन मॉनिटरी एंड देन वी हैव गवर्नमेंट नोटिफाइड वाला. ठीक है, तो देखो यहाँ पे प्री रिक्विजिट क्या क्या है. सप्लाईज बिटवीन अनरिलेटेड पर्सन, price is the sole consideration for the supply, then transaction value is my answer. तो section 15(1) only deals with transaction अगर unrelated persons के बीच में हुआ है. 15(1) subsection 1, राइट. रिलेटेड पर्सन के बारे में हम लोगों को मालूम है, पढ़ने का कोई दरकार नहीं है. अभी आ जाते हैं. मिस प्रिया होल्ड्स 30% शेयर्स ऑफ एबीसी एंड 35% शेयर्स ऑफ एक्स वाई जेड, तो दोनों रिलेटेड हो गया, तो यहां पे सेक्शन 15 सबसेक्शन 1 नहीं लगेगा. ठीक है, Q has a deciding role in corporate policy, operations, quality control of R and it can be said that Q controls R limited. ठीक है, ए डिफरेंट टाइप्स ऑफ वो बता दिया, राइट. तो सेक्शन 15 सबसेक्शन 1 ओनली इफ अनरिलेटेड पर्सन. राइट, अभी क्या है, होलसेल प्राइस फॉर वन मेट्रिक टन ऑफ सीमेंट सोल्ड बाय एक्स लिमिटेड इन द ऑर्डिनरी कोर्स ऑफ बिजनेस इज 7,000. राइट, प्राइस ऑफ वन मेट्रिक टन ऑफ सीमेंट सोल्ड बाय एक्स लिमिटेड टू एन अनरिलेटेड कस्टमर वाई राइट. सो हम अभी डिस्काउंट का बात नहीं हो रहा है, सिंपल बात है. यहाँ पे प्राइस इज अ सोल कंसिडरेशन, अनरिलेटेड पर्सन है, तो ट्रांजैक्शन वैल्यू विल बी दी वैल्यू ऑन विच जीएसटी इज टू बी पेड. सिंपल है, अनरिलेटेड के केस में कुछ लॉ लगेगा ही नहीं. सिंपल बोल दिया, इनवॉइस वैल्यू और द ट्रांजैक्शन वैल्यू. तुमने कम में क्यों बेचा वो मतलब ही नहीं है. मार्केट वैल्यू तो 7,000 था, हमको मतलब ही नहीं है भैया. इनवॉइस इश्यू हुआ, पेमेंट उतने का आया, खत्म बात. हाँ, अगर ये रिलेटेड होता तब वो लोग बोलता है कि तुमने अपने रिलेटिव को 6,700 में बेचा है, but you have to pay GST on 7,000. That is something else then. Right? यहाँ पे clearly बोल दिया है, parties are not related and price is his sole consideration. अभी value में क्या क्या include होगा ये हम लोग पहले ही बात कर चुके हैं, राइट. सबसेक्शन 2 और 3 में बोला था ना क्या क्या इंक्लूड होगा, क्या क्या इंक्लूड नहीं होगा. तो बोला था एनी टैक्सेस विच इज लेवल अंडर एनी अदर लॉ, अदर देन जीएसटी, राइट. अगर रेसिपिएंट कुछ दे दिया बट दैट इज सप्लायर इज लायबल टू पे, इंसिडेंटल एक्सपेंसेस, anything done by the supplier at the time or before delivery,
interest, late payment, delayed payment, subsidies linked to the price not flowing from the central and the state government. बेसिकली वही टैक्सेस के बारे में बात हो रहा है विच आर नॉट सबसम जो अभी भी लग रहा है राइट टैक्सेस विच आर स्टिल चार्जेबल नॉट सबसम्ड in new GST law on alcohols. नहीं नहीं कैस्केडिंग क्या आज बहुत सारे टैक्सेस को मिला के बट कुछ कुछ तो नहीं कर पाया ना कुछ कुछ तो नहीं कर पाया राइट हाँ हाँ जब सेम इवेंट जैसे पहले क्या हो रहा था टैक्स ऑन टैक्स लग रहा था सो दैट इज कैस्केडिंग इफेक्ट हाँ सेम टैक्स का तो टैक्स ऑन टैक्स नहीं लग रहा है दिस इज जीएसटी ऑन एनी अदर टैक्स गेटिंग माई पॉइंट पहले वैट लगता था एक्साइज ड्यूटी पे क्योंकि इनवॉइस वैल्यू पे पहले एक्साइज ड्यूटी ऐड होता था फिर वैट लगता था दैट इज नॉट कैस्केडिंग कैस्केडिंग क्या होता है जब मैं तुमसे खरीदा सेल्स टैक्स देके वापस से सेल्स टैक्स चार्ज हो रहा है उसी वैल्यू पे तो टैक्स ऑन टैक्स वो हो गया राइट टैक्स कलेक्शन एट सोर्स है ये इंक्लूड नहीं होगा टैक्सेबल वैल्यू में ये डायरेक्ट टैक्स है एक टाइप का राइट हाँ देन एनी अमाउंट विच द सप्लायर इज लाइबल टू पे ये हम लोग ऑलरेडी बात कर चुके हैं राइट रेसिपियंट पे कर दिया है बट अल्टीमेट लाइबिलिटीज ऑफ द सप्लायर उसी का एग्जाम्पल है पढ़ो ठीक है हमने हमको एक डीलर मीट करवाना है ठीक है सो ग्रैंड ब्रिज कॉन्ट्रैक्ट्स विथ एबीसी कंपनी टू कंडक्ट अ डीलर मीट राइट अब ग्रैंड ब्रिज क्या कर रहा है कॉन्ट्रैक्ट विथ वेंडर टू डिलीवर गुड सर्विसेज लाइक वाटर सॉफ्ट ड्रिंक ऑडियो सिस्टम प्रोजेक्टर कैटरिंग एट द वेन्यू ऑन द स्टिपुलेटेड डेट्स एट द स्टिपुलेटेड प्राइस राइट नाउ ग्रैंड ब्रिज को ये पेमेंट करना है ठीक है अभी क्या हो रहा है कुछ कुछ कंपनी ऐसी होती है जैसे मान लो हमको सॉफ्ट ड्रिंक मंगाना है नाउ सॉफ्ट ड्रिंक का जो सप्लायर है वो क्या है छोटा मोटा वेंडर है वो बोलेगा हमको डिलीवरी पे पैसा चाहिए कौन दे रहा है हमको मतलब नहीं है बट कॉन्ट्रैक्ट में है कि हमको देना है पैसा गेटिंग माई पॉइंट सो एबीसी अग्रीज टू पे द बिल रेज बाय द सॉफ्ट ड्रिंक वेंडर ऑन ग्रैंड ब्रिज ऑन रिसीविंग द क्रेडिट्स ऑफ सॉफ्ट ड्रिंक This amount is not billed by Grand Beach to ABC. मतलब recipient pay कर दिया Suppose हम कोई caterer को contract दिया कि तू मेरा हम catering करता है ठीक है अभी 10 लाख में contract हो गया
अभी कॉन्ट्रैक्ट में लिखा है कि ये सब आदमी लोग आपके पास आएगा, आप डायरेक्टली पेमेंट दे दीजिएगा, बट लाइबिलिटी तो मेरा ही है ना, तो वो उसको उसमें इंक्लूड करने का है टैक्सेबल वैल्यू में. तो जो रेसिपियंट है, एबीसी यहाँ पे कौन हो गया, रेसिपियंट हो गया, ये रेसिपियंट है. राइट, सो रेसिपियंट हैज अग्रीड टू मेक द पेमेंट. तो इतना रुपया का हमने तुमको बिलिंग नहीं किया, बट जब जीएसटी लागू होगा तो इसको ऐड करना पड़ेगा, क्योंकि इसमें मेरा लाइबिलिटी बनता है. देखो यहाँ लिखा है फॉर द पेमेंट ऑफ जीएसटी इट विल बी इंक्लूडेड. राइट, सिंपल है. तो अभी तक हम लोग कौन कौन सा पॉइंट देख लिए, सारा पॉइंट समझाएगा, ये वाला हो गया, ये वाला हो गया. अब इंसिडेंटल एक्सपेंसेस के बारे में बात होगा. ठीक है, यहाँ पर एक और एग्जांपल बोल रहा है कि विच द सप्लायर इज लाइबल टू पे. कैन रीड दिस, अभी मेरा काम क्या है, हम तुम्हारा कंपोनेंट को मैन्युफैक्चर करेंगे, लेकिन मोल्ड डाइज यू विल सप्लाई मी. तो वो क्लेरिफाई कर रहा है, ये वैल्यूएशन ऑफ सप्लाई में यूज नहीं होगा, बिकॉज ये एक सेपरेट कॉन्ट्रैक्ट हो गया. तुमने क्या बोला, तुम मैन्युफैक्चर कर दो, इसके लिए जो भी सामान लगेगा वो हम देंगे. तो वैल्यूएशन ऑफ सप्लाई मेड बाई ए कॉम्पोनेंट मैन्युफैक्चरर. तो हम जो तुमको तुम हमको एक पार्ट मैन्युफैक्चर करने के लिए दिया जॉब वर्क बेसिस पे, नाउ आई एम यूजिंग molds and dies owned by you because you have sent me at free of cost. तो वो valuation में include नहीं होगा. इसका एक circular था, वो notification आया है, उसमें चीज clear कर दिया है. The value of supply made by the component manufacturer using mold dies, right? Using mold dies owned by original equipment manufacturer sent free of cost to him. The value of such supply shall not be added to the value because the cost of was not incurred by the component manufacturer. Thus, does not include inclusion in the value. हाँ, अगर ये contract होता कि तुमको अपना mold dies से करना है, and in that case, if I send you then, तब वो taxable value में आएगा. लेकिन contract वो नहीं था. Contract क्या था? तू मेरा मोल्ड डाई से मैन्युफैक्चर करके देगा मेरे को. लेकिन अगर सेकंड पैराग्राफ में लिखा है, अगर कॉन्ट्रैक्ट ये होता, राइट, इफ द कॉन्ट्रैक्ट बिटवीन ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर वाज फॉर सप्लाई ऑफ कंपोनेंट मेड बाय यूजिंग मोल्ड एंड डाइज बिलोंगिंग टू यू नॉट मी, एंड इन दैट केस इफ आई मेक यू सम सप्लाई, सो वो टैक्सेबल वैल्यू में इंक्लूड होगा. एब्सोल्युटली क्लियर, इसमें कुछ सोचने का बात ही नहीं है. Now coming to incidental expenses. कई बार क्या होता है, हम एजेंट को कमीशन देते, बट आई रिकवर इट फ्रॉम यू. ठीक है, क्या हुआ, मैंने इनवॉइस में दिखाया 100 रुपया का बिल है, 2% कमीशन, 102 का तुमको बिलिंग किया, बिकॉज आई एम रिकवरिंग दिस कॉस्ट फ्रॉम यू. राइट, क्लियरली समझ में आ रहा है कि मैं तुमसे रिकवर कर रहा हूँ. जैसे अपने होटल जाते हैं, आप फूड पैक कराते हैं,
रेस्टोरेंट वाला बिल किया 200 रुपए का दाल मखानी, 10 रुपए का कंटेनर, तो 210 पे लगता है, पैकेजिंग पे भी लगता है। लेकिन अगर मैं तुमको 200 रुपए का दाल मखानी और पैकेजिंग का अलग से चार्ज नहीं करूं तो 200 रुपए पे लगेगा, भले ही मैं कंटेनर अपने पास में से तुमको फ्री ऑफ कॉस्ट में दिया हूं। हाँ, अगर इफ आई एम रिकवरिंग एनीथिंग फ्रॉम यू इट हैज टू बी इंक्लूडेड। देखो ना, चार्ज बाय द सप्लायर टू द रिसिपियंट, रिकवर्ड फ्रॉम द बायर, सो वो तो इनवॉइस देके ही समझ में आएगा ना वेदर आई एम रिकवरिंग दिस कॉस्ट फ्रॉम यू और नॉट। अभी यहाँ पे देखो, आउटवर्ड फ्रेट ट्रांजिट इंश्योरेंस, अगर मैंने तुमको बोला है कि मैं तुम्हारे यहाँ पे गुड्स को डिलीवर करूंगा और रास्ते में मैंने गुड्स का इंश्योरेंस कराया है, ट्रांजिट का खर्चा किया है, तो उस पर जीएसटी नहीं लगेगा। क्लियरली समझ में आता है बेटा, 100 रुपया का बिल बनाया मैंने, उस पर मैं ट्रांसपोर्ट लगा रहा हूँ 20 रुपया, 120 रुपया इनवॉइस वैल्यू, तो जीएसटी 120 पे लगेगा। बट इफ आई हैव प्रॉमिस्ड यू दैट आई विल डिलीवर टू योर साइट, तो ऑटोमेटिकली आई एम गोइंग टू चार्ज यू 100 रुपीज फ्रॉम माई प्रॉफिट्स, आई एम गोइंग टू पे दैट फ्रेट एंड ट्रांजिट इंश्योरेंस, सो ऑटोमेटिकली जीएसटी फिर 100 पे लगेगा। भैया कोई भी चीज का अगर आप पैसा ले रहे हैं, एनी इंसिडेंटल एक्सपेंसेज यू आर रिकवरिंग फ्रॉम द बायर, इफ इट इज शोन इन द इनवॉइस क्लीन एनफ। यहां पे नहीं माना जाएगा ना, बिकॉज आई एम नॉट चार्जिंग यू सेपरेटली, तो वो कॉम्पोजिट सप्लाई में आ गया। वेयर द सप्लायर एग्रीज टू डिलीवर द गुड्स एट द बायर्स प्रीमाइसेस एंड अरेंजेस फॉर ट्रांसफर एंड इंश्योरेंस, द कॉन्ट्रैक्ट ऑफ सप्लाई बिकम्स अ कॉम्पोजिट, प्रिंसिपल सप्लाई बीइंग द सप्लाई ऑफ गुड्स, देयरफॉर द आउटवर्ड फ्रेट बिकम्स पार्ट ऑफ द वैल्यू, जीएसटी इज पेबल देयर ऑन एट द सेम रेट एज एप्लीकेबल फॉर द रेलिवेंट गुड्स। अगर एक्स फैक्ट्री का है, राइट, देन द सेम विल नॉट बी इंक्लूडेड इन द वैल्यू ऑफ सप्लाई, राइट। अगर आप कोई भी चीज का इनवॉइस में मेंशन कर रहे हैं, सो ऑटोमेटिकली उस पर जीएसटी लगेगा। अगर आप मेंशन नहीं कर रहे हैं, नहीं लगेगा। अभी जैसे मैंने पानीपत से गुड्स मंगवाया, वो एक्स फैक्ट्री पे आया था, आई हैड टू पे वाइल टेकिंग दैट शिपमेंट, आई हैड टू पे दैट ट्रांसपोर्ट चार्जेस, तो जीएसटी नहीं लगा। मेरा वैल्यू में इंक्लूडेड है वो सब चीज। यहाँ पे तो दो चीज हो गए ना, एक तो सप्लाई ऑफ गुड्स प्लस सप्लाई ऑफ सर्विसेज, आई एम ऑल्सो अरेंजिंग योर ट्रांसपोर्ट, तो कॉम्पोजिट्स, हाँ, प्रिंसिपल सप्लाई, सप्लाई ऑफ गुड्स हो गया, तो उसी रेट पे तुम्हारा सब टोटल वैल्यू पे लगेगा।